अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अजीम और आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अच्छा और अभी जो स्टॉक आपको दिखा रहे हैं, ठीक है, मफलर का स्टॉक है। काफ़ी डिमांड आ रहा था, तो ये इसमें आपको मिलेगा, ठीक है। सादा चेक वाला भी मिलेगा आपको, लाइनिंग वाला जो होता है, जैसे ये लाट पड़ी हुई है, ठीक है, लाइनिंग वाला माल। तो ये लाइनिंग वाला भी आपको मिलेगा, ठीक है। और इसमें शनील का जो मफलर होता है वो भी आपको मिलेगा, ठीक है। और इसमें शो का होता है, ठीक है, वो भी आपको मिलेगा। ये भी आपको जो दिखा रहा हूँ लाइनिंग वाला स्टॉक है, ठीक है। मफलर है, कटा पटा पीस नहीं होगा, कम से कम जो है ना आप 100 पीस का जो है ना इसका ऑर्डर कर सकते। ये इसमें स्पोर्ट्स है, ठीक है, स्पोर्ट्स मफलर इसको कहते हैं। ये स्पोर्ट्स मफलर का लाड लगी हुई है, 100 पीस के ये पैकेट बना हुआ है, ठीक है। ये देखिए अभी, तो ये 100 पीस के जो पैकेट लगा हुआ है, ठीक है, ये स्पोर्ट्स है। अभी इसमें आपको जो है ना शनील वाला भी दिखाते हैं, ठीक है। ये देख ले, ये अभी शनील का स्टॉक पड़ा हुआ है, ठीक है। शनील मफलर इसको कहते, ठीक है। इसके भी इस तरह के 100 पीस के घट बने हुए, ठीक है। ये देख ले, ठीक है। इसमें फिर शो का भी होता है, उसका स्टॉक भी होता है, उसका भी आपको विज़िट कराते हैं, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखे, वीडियो को स्किप ना करें। और जो भाई हमारे चैनल पे नहीं है, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे आने वाली वीडियोज़ जो है ना आप तक पहुँच जाए, ठीक है। बाकी जो पेमेंट प्रोसेस होता है हमारा एडवांस होता है। ट्रक अड्डे के ज़रिए जो है ना हमारा माल बिल्टी होती है, ठीक है। माल जो है ना बिल्टी करके आपको बिल्टी सेंड किया जाएगा, जिसके ज़रिए आप अपना माल वसूल कर सकते हैं, ठीक है। ये देख लें, ठीक है। ये फिर इसमें शो का जो मफलर होता है, ये उसको शो मफलर कहते हैं, ठीक है। ये वो है, ठीक है। इसका भी इस तरह लाड लगा हुआ है, 100 पीस का गार्ड बनाया हुआ है, ठीक है। ये देखिए, ये देख ले, कम से कम जो है ना आप एक एक घट का ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। और जो भाई ऑर्डर करना चाहते हैं, स्क्रीन पे भी हमारा नंबर चल रहा है, डिस्क्रिप्शन पे भी मौजूद है। आप जो है ना हमसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं और अपना ऑर्डर जो है ना बुक करवा सकते हैं। इसी के साथ जो है ना नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।